إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ النساء کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ ولا تقتلوا انفسکم اپنے آپ کو قتل نہ کیا کرو ان اللہ کان بکم رحیما کہ اللہ تعالی تم پر بہت زیادہ مہربان ہے حضرات جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں ہمارے علم میں ہے کہ آئے دن لوگوں میں خودکشی کا رجحان بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے اور پچھلے دنوں کچھ ایسے واقعات ہوئے جن واقعات کے سبب سوشل میڈیا پر بالکل ہنگامہ مچا ہوا ہے اس لیے مناسب سمجھا گیا کہ خودکشی کے موضوع پر شریعت نے اس سلسلے میں کیا تعلیمات دی ہیں خودکشی کو کس نظر سے دیکھا ہے آج کے خطبے میں اس موضوع پر آپ کے سامنے گفتگو کی جائے حضرات زندگی بہت بڑی نعمت ہے اور انسانی زندگی کی بہت بڑی قیمت ہے اسی لیے شریعت نے انسانی جان کی ہر طرح حفاظت کرنے کی تعلیم دی ہے تلقین کی ہے صحت کی اسلام میں جو اہمیت ہے تو اس کے پیچھے راز یہی ہے کہ انسانی صحت محفوظ رہے گی انسانی جان محفوظ رہے گی انسانی زندگی محفوظ رہے گی اور اسی جان کی اہمیت کے پیش نظر اگر جان پہ خطرہ آتا ہے تو جان بچانے کے لیے ایک حرام چیز کو بھی اللہ تعالی حلال کر دیتا ہے بھوک مری ہے فقر و فاقہ ہے شدت بھوک کی وجہ سے جان جا رہی ہے کھانے کے لیے کچھ نہیں مل رہا ہے تو شریعت کہتی ہے کہ تمہارے سامنے مردار ہے مردہ جانور ہے وہ کھا کے تمہیں جان بچانی پڑے گی تمہارے سامنے اگر خنزیر بھی ہے کوئی اور چیز تمہیں جان بچانے کے لیے نہیں مل رہی ہے سوائے خنزیر کے تو جان بچانے کی مقدار میں تمہیں وہ خنزیر کا گوشت صحیح کھا کے اپنی جان بچانی پڑے گی اندازہ کیجئے کہ انسانی جان کی کتنی اہمیت اللہ کی نظر میں ہے کہ اس کی شریعت میں اس کے قانون میں جو چیزیں حرام ہیں جب جان بچانے کی بات آتی ہے اور اس کے سوا کوئی دوسرا ذریعہ باقی نہیں رہ جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی وقتی طور پر اس حرام چیز کو اس انسان کے حق میں حلال کر دیتا ہے اور جان بچانے کی جب بات آتی ہے احکام شریعت بدل جاتے ہیں احکام شریعت بدل جاتے ہیں پانی رہتے ہوئے آپ تیمم نہیں کر سکتے پانی رہتے ہوئے آپ تیمم نہیں کر سکتے لیکن اگر بات جان بچانے کی آ جائے صحابی رسول عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کو ایک سفر میں آپ نے امیر بنا کے بھیجا رات میں انہیں احتلام ہو گیا صبح غسل کرنا تھا رات بہت سرد تھی بہت ٹھنڈی تھی رات میں حضرت عمر بن العاص کو لگا پانی موجود ہے اگر میں پانی سے نہاؤں گا تو مر جاؤں گا پانی رہتے ہوئے حضرت عمر بن العاص نے تیمم کیا تیمم کر کے فجر کی نماز پڑھائی ان کے ساتھ جو دوسرے صحابہ تھے سفر ختم ہونے کے بعد پیارے نبی سے انہوں نے شکایت کی کہ انہوں نے پانی رہتے ہوئے تیمم کیا ہے پیارے نبی نے عمر بن العاص کو بلا کے پوچھا تم نے ایسا کیوں کیا
अम्र इब्नुल लास ने कहा अल्लाह के नबी जान बचाने की खातिर मैंने ऐसा किया कि मुझे एहतलाम हुआ था, पानी मौजूद था मगर रात बड़ी सर्द थी, मुझे डर लगा कि अगर मैं पानी से गुस्ल कर लूंगा तो मर जाऊंगा। मुझे अल्लाह की का वो फरमान और वो आयत याद आई कि वला तख्तुलु अनफुसकुम इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, अपने आप को कत्ल ना करो, अपने आप को हलाकत में ना डालो, अल्लाह तुम पे बड़ा मेहरबान है। अल्लाह के नबी इस आयत के याद आने पर मैंने पानी रहते हुए भी तयम्मुम कर लिया जान बचाने के लिए। तो प्यारे नबी ने उनके इस इज्तिहाद की तस्वीब करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके इस इस्तदलाल पर खुशी का इजहार करते हुए मुस्कुरा दिए और खामोश रहे। हजरात अहले इल्म ने जान की खातिर, जान बचाने की खातिर जिंदगी में ऐसे इकदामात जो इंसानी जान पे खतरा लाते हो, इरादा खुदकुशी का नहीं है, इरादा खुद को मारने का नहीं है, लेकिन मैं इकदाम ऐसा कर रहा हूं जिससे मेरी जान पे खतरा आ सकता है, तो फिकी एतबार से अहले इल्म ने उसको भी खुदकुशी में शुमार किया है, हालांकि मेरा इरादा खुदकुशी का नहीं। हमारे नौजवान व्हीलिंग करते हैं, ये व्हीलिंग करने वाले ये खुदकुशी करने वाले हैं, उनका इरादा अगरचे खुदकुशी का नहीं है, खुद को मारने का नहीं है, वो अपने हुनर दिखाना चाहते हैं, वो अपना कमाल दिखाना चाहते हैं, लेकिन सभी के नज़दीक वो जो हरकत कर रहे हैं वो हकीकत में खुदकुशी कर रहे हैं। अगर किसी हादसे के शिकार होकर जान गई तो गोया उसने अपनी खुदकुशी की है। रास्ते पर 200 की रफ्तार से कोई गाड़ी चला रहा है, उस रफ्तार से चला रहा है जिस रफ्तार में एक्सीडेंट होने के ज्यादा चांसेस हैं, गरचे उसका इरादा नहीं है खुदकुशी करने का, लेकिन उसकी ये रफ्तार खुदकुशी की रफ्तार है। अगर वो एक्सीडेंट में मरता है तो गोया वो खुदकुशी कर रहा है। बीड़ी सिगरेट का पीना है, गुटके का खाना है, बीड़ी सिगरेट पीने वाला कभी वो अपने आप को मारने के इरादे से नहीं पीता, गुटका खाने वाला अपनी जान को हलाकत में डालने के इरादे से नहीं खाता, मगर बीड़ी सिगरेट और गुटके का अंजाम यही कि इसका पीने वाला, इसका खाने वाला खतरनाक अमराज में मुबतला होता है और ये अमराज एक ना एक दिन उसकी जान लेके रहते हैं। तो अहले इल्म ने बीड़ी सिगरेट और गुटका खाने को भी खुदकुशी में शुमार किया है। याद रखिए, इंसानी जान की बड़ी अहमियत है। जान अल्लाह ने दी है, जिस जात ने जान दी है वही जात जान ले सकती है। ये जान गरचे हमारी हमारी है पर उसके मालिक हम नहीं है, उसका मालिक वो है जो हर चीज का मालिक है रब्बुल आलमीन। जान देने वाला ही जान ले सकता है, ना कोई शख्स अपनी मर्जी से अपनी जान ले सकता है, ना कोई किसी दूसरे की जान के लिए वो खतरा बन सकता है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया वला तक्तुलु नफ्सल्लती जिस जान को अल्लाह ने मोहतरम करार दिया है उस जान को कत्ल ना करो, हाँ मगर हक के साथ। वला तुल्कु बिअयदीकुम मिला तहलुका, अपने आप को हलाकत में ना डालो। हजरात किताबो सुन्नत में अगर आप देखेंगे खुदकुशी के सिलसिले में इतनी वाज़े तालीमात आई हैं और इतनी सख्त वईदें आई हैं कि रोंगटे खड़े हो जाते हैं, हैरत होती है, ताज्जुब होता है उन लोगों पर कि कैसे वो इन वाज़े तालीमात के रहते हुए खुदकुशी करने पर राजी होते हैं, कैसे उनकी तबीयत खुदकुशी करने पर आमादा होती है। बुखारी शरीफ की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुज़िश्ता उम्मतों में से एक शख्स का वाकया बयान किया जिसने छुरी के जरिए से अपनी उंगलियां काट ली, खून बह के इंतकाल कर गया। तो अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया बादरानी अब्दी बिनफसी हरमतु अलैहिल जन्ना, के बंदे ने मेरे पास आने में अज खुद जल्दी कर ली, मैंने इस पे जन्नत हराम कर दी है। बुखारी शरीफ ही की एक और हदीस में प्यारे नबी फरमाते हैं कि मन कतल नफ्सहु बिहदीदतिन फहदीदतुहु फी यदिही यतवज्जु बिहा फी बत्निही फी नार जहन्नम खालिदन मुखल्लदन फीहा अबदा वमन शरिब सुम्मन फकतल नफ्सहु फसुम्मुहु फी यदिही यतहस्साहु फी नार जहन्नम खालिदन मुखल्लदन फीहा अबदा, कि दुनिया में जो शख्स जिस चीज से जिस हालत में खुदकुशी करता है अल्लाह नारे जहन्नम में उस शख्स को उसी हालत में रखता है। चुनाचे फरमाया जो किसी लोहे के हथियार से खुदकुशी करे वो हथियार वो छुरी जहन्नम में उसके हाथ में रहेगी,
और वो खुद अपने आप को अजाब दे रहा होगा दुनिया में अपने बदन के जिस हिस्से पे उसने छुरा घूम के अपनी जान ली थी, जहन्नम में उस मुकाम पे वो मुस्तकिल छुरा घोंप रहा होगा, तड़प रहा होगा, और इसी तकलीफ में, इसी अजियत में, इसी अजाब में एक लंबी मुद्दत नारे जहन्नम में जलता रहेगा। आपने फरमाया जिसने जहर पी लिया, जहर पीकर खुदकुशी की, कल नारे जहन्नम में वो जहर उसके हाथ में होगा, चाट रहा होगा, चाट रहा होगा, जहर खा रहा होगा, तड़प रहा होगा, बिलबिला रहा होगा, और इसी अजियत और अजाब में एक लंबी मुद्दत तक नारे जहन्नम में जलता रहेगा। फरमाया जो किसी पहाड़ से, किसी बुलंद मुकाम से गिर के खुदकुशी कर ले, सुसाइड कर ले, कल नारे जहन्नम में अल्लाह उसे मुसलसल गिराता रहेगा, गिराता रहेगा, गिराता रहेगा, गिर रहा है, जल रहा है, गिर रहा है और जल रहा है। जो दुनिया में जिस हालत में खुदकुशी करता है, कल अजाब कल जहन्नम में अल्लाह रब्बुल आलमीन उसी अजाब में उसे मुब्तला करेगा। यही वजह है हजरत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस अमल से, इस जुर्म से लोगों को बाज रहने की तलकीन करने के लिए अहदे नबुवत में जब खुदकुशी का एक वाकया हुआ तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उम्मतियों की मगफिरत के बड़े मुतमन्नी और उम्मतियों की मगफिरत के बड़े ख्वाहिशमंद रहा करते थे, आपने सहाबा से कह दिया सल्लु अला साहिबकुम, इस शख्स की नमाज जनाजा मैं नहीं पढ़ाऊंगा, तुम पढ़ लो। सहाबा से कह दिया कि मैं नहीं पढ़ सकता, तुम पढ़ लो। सहाबा ने नमाज जनाजा पढ़ी। हजरत अबू हुरैरा का बयान है कि गज़वे खैबर की बात है, जंग चल रही थी, सहाबा ने देखा कि एक मुसलमान बड़ी बहादुरी के जौहर दिखा रहा है, खूब लड़ रहा है, यहूदियों का कत्ले आम कर रहा है। सहाबा ने तारीफ की उसकी शजाअत की, कहा देखिए अल्लाह के नबी कैसी बहादुरी के जौहर दिखा रहा है। प्यारे नबी ने कहा इन्नहु मिन अहलिन्नार, इन्नहु मिन अहलिन्नार, बहादुरी के जौहर तो दिखा रहा है पर आने वाली वही ने मुझे ये बताया है कि ये जहन्नमी है। सहाबा कहते हैं हमारी हैरत की इम्तिहान आ रही, एक मुजाहिद जो बहादुरी की इतने जौहर दिखा रहा है, प्यारे नबी कह रहे हैं कि वो जहन्नमी है। एक सहाबी कहते हैं मैं पीछे लगा, आखिर क्यों ऐसे मुजाहिद को जहन्नमी करार दिया जा रहा है। कहते हैं कि बलाखिर मैंने देखा कि उस शख्स को दुश्मन की जानिब से हथियार लगे, जख्मी हुआ, और जब जख्मी हुआ तो दर्द को बर्दाश्त न कर सका, अपना एक तीर उसने निकाला, निकाल कर उस तीर के जरिए से उसने खुदकुशी कर ली, खुदकुशी कर ली। तब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने बताया अल्लाह के नबी जैसे आपने फरमाया इस शख्स ने वही किया कि खुदकुशी कर ली और जहन्नम में ले जाने वाला काम ये कर बैठा। अल्लाहु अकबर, यहां काम जाना चाहिए हम सबको। प्यारे नबी की कियादत में जिहाद कर रहा है ये शख्स, प्यारे नबी की कमांडिंग में जिहाद कर रहा है ये शख्स, दुश्मनान इस्लाम को तह तह कर रहा है ये शख्स, लेकिन जब प्यारे नबी की माइयत में, प्यारे नबी की सोहबत में रहकर भी जब उसने खुदकुशी कर ली तो प्यारे नबी ने कहा इन्नहु मिन अहलिन्नार, कि ये जो है जहन्नमी है, ये जहन्नमी है। हजरात आजकल आए दिन खुदकुशी की वारदात इस कदर होने लगी हैं, इस कसरत से होने लगी हैं, जैसे ये कोई जुर्म ही ना हो, जैसे कोई गुनाह ही ना हो, खुदकुशी जैसे एक फैशन बन गई हो। फैशन की तरह से खुसूसन नई नस्लें, नौजवान नस्ल बुरी तरह से खुदकुशी की जद पे हैं। मोहब्बत में नाकामी हो गई, खुदकुशी कर लिया। इस दवाजी जिंदगी में कुछ मुश्किलात से दो चार हो गए, खुदकुशी कर ली। इम्तिहान में नाकाम हो गए, माँ बाप ने डांट पिलाई, गए सीधे खुदकुशी कर ली। बीमार हो गए, कुछ दर्द बढ़ गया, खुदकुशी कर ली। तिजारत में नुकसान हो गया, खुदकुशी कर ली। कर्ज के बोझ तले दब गए, खुदकुशी कर ली। लोग समझते हैं कि जिंदगी की तमाम नाकामियों का हल खुदकुशी है, जिंदगी की हर तरह की नाकामियों का हल खुदकुशी है, और ये बहुत बड़ी गलत फहमी है। याद रखिए ये जो कसरत से खुदकुशी के हादिसात होने लगे हैं कौन जिम्मेदार हैं? इसका अव्वलीन जिम्मेदार फिल्मी कल्चर है,
फिल्मी कल्चर है। आज दुनिया में जितने भी फिल्में दिखाई जाती हैं, फिल्मों में खुदकुशी के मनाजिर बकसरत दिखाए जाते हैं। फिल्में लोगों को सिखाती हैं कि खुदकुशी करने के नए नए तरीके क्या हैं, वो क्या क्या तरीके हैं जिनके जरिए से इंसान अपनी जान दे सकता है, अपनी जान गंवा सकता है। और लोग जाहिर बात है फिल्मों से बहुत कुछ सीखते हैं। तो आज कसरत से जो खुदकुशी के वाकियात हो रहे हैं, उसका अव्वलीन जिम्मेदार हमारा फिल्मी कल्चर है। और इसी तरह से हजरात, इस आए दिन होने वाले इन हादिसात के जिम्मेदारों को अगर हम तलाश करें, माँ बाप भी इसके अव्वलीन जिम्मेदारों में आते हैं। माँ बाप भी इसके अव्वलीन जिम्मेदारों में आते हैं। वो माँ बाप जिन्हें अपने बच्चों की दुनिया की फिक्र है, जिन्हें ये फिक्र है कि हमारी औलाद डॉक्टर बन जाए, हमारी औलाद साइंसदान बन जाए, हमारी औलाद इंजीनियर बन जाए, हमारी औलाद अच्छी बिजनेसमैन बन जाए, हमारी औलाद खूब तरक्की करे, अपनी औलाद की आखिरत बनाने की फिक्र नहीं करते, औलाद को तौहीद का सबक नहीं पढ़ाते, अपनी औलाद को अल्लाह के खौफ का दर्स नहीं देते, अपनी औलाद को जन्नत और जहन्नम के आने वाले मरहले के बारे में नहीं बताते, अपनी औलाद की इस्लामी सांचे में तरबियत नहीं करते, उनके अखलाको किरदार को इस्लामी सांचे में नहीं डालते। माँ बाप इसके अव्वलीन जिम्मेदार हैं कि अगर तुमने अपनी औलाद को बताया होता, सिखाया होता अल्लाह की गिरफ्त क्या चीज है, अल्लाह की पकड़ क्या चीज है, अल्लाह का अजाब क्या चीज है, तो कभी औलाद ये हिमाकत ना करती, ये जुरत ना करती, ये हिम्मत ना करती। और फिर माँ बाप इस हैसियत से भी जिम्मेदार हैं बसा औकात कि अपनी औलाद से जब जिंदगी में औलाद दुश्वारियों और नाकामियों की शिकार होती है, तो बहुत सारे माँ बाप को औलाद के साथ डील करने का हुनर नहीं आता है। बेजा शिद्दत, बेजा सख्ती, बेजा डांट, बेजा गुस्सा, बेजा मार, समझते हैं कि दुनिया में यही एक हल है। नहीं, बच्चा इम्तिहान में नाकाम हो के आया, बच्चे की नाकामी के फौरन बाद माँ बाप का रिएक्शन क्या है? उसकी तजलील, उसकी तौहीन, उसको डांटना, उस पर गुस्सा करना, तू किसी काम का नहीं, तू नालायक है, तूने हमें बेइज्जत कर दिया, हमारी इज्जत को नीलाम कर दिया। समझने की बात है, समझने की जरूरत है कि नाकाम होके आया है, ये उसे तसल्ली देने का वक्त है, उसके एहसास नाकामी को कम करने का वक्त है। हाँ, गुस्सा करना था कब? जब तालीम के दिनों में वो ट्यूशन नहीं जाता था तब गुस्सा करते आप, जब तालीम के दिनों में वो स्कूल जाने में कोताही करता था तब गुस्सा करते आप, तब हमने तवज्जो ना दी, तब हमने गुस्सा ना किया। इम्तिहान में नाकामी के बाद जब हमारा बच्चा ठीक है गफलत की नाकाम हो गया, लेकिन इस वक्त उसे हमदर्दी की जरूरत है, तसल्ली देने की जरूरत है, नाकामी के एहसास को कम करने की जरूरत है और उसे यह बताने और पढ़ाने की जरूरत है। आज नाकाम हुए तो गम न करना कि नाकामी हमेशा कामयाबी की पहली सीढ़ी हुआ करती है, आज नाकाम हुए हो तो गम न करना कि नाकामी कामयाबी का पहला जीना हुआ करता है। आमतौर पर माँ बाप का रद्द अमल, माँ बाप का रिएक्शन और माँ बाप का अपनी औलाद से डील करने का अंदाज, यह भी जो है खुदकुशी का एक बहुत बड़ा सबब है और खुदकुशी के बहुत बड़े जिम्मेदार कहीं ना कहीं चल के माँ बाप होते हैं। हजरात, असबाब पर अगर हम गुफ्तगू करें, खुदकुशी के असबाब क्या हैं, याद रखिए इसका अव्वलीन सबब आखिरत पर ईमान ना होना, अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान ना होना। जो शख्स ये यकीन रखता हो कि अजाब कब्र बरहक है, जो शख्स ये यकीन रखता हो मुनकर नकीर का सामना मरने के फौरन बाद करना है, जो शख्स ये यकीन रखता हो हश्र की अदालत में रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होना है, जिंदगी के एक एक अमल एक एक कौल का मुझे हिसाब देना है, जो शख्स ये यकीन रखता हो कि जहन्नम की इबरतनाक सजाएं सामने आने वाली हैं, वल्लाह इन सब बातों पे जिसका यकीन हो, क्या मजाल के वो खुदकुशी करे, क्या मजाल के वो खुदकुशी करे। खुदकुशी वही करता है जिसका यकीन ही नहीं, इन सब बातों पर जिसका ईमान ही नहीं। इसी तरह से हजरात,
ये खुदकुशी का एक सबब ये भी है, जिंदगी की गलत तफसीर, जिंदगी के बारे में गलत तसव्वुर। लोग ये समझते हैं कि जिंदगी ये आयश और आराम में गुजरनी चाहिए, जिंदगी का सफर ये आयश का सफर है, जिंदगी का सफर ये आराम का सफर है, जिंदगी का सफर ये राहत का सफर है। याद रखो, अगर आप समझते हो कि जिंदगी राहत का सफर है तो बड़ी गलती कर रहे हो, आप समझते हो जिंदगी आयश का सफर है तो बड़ी गलती कर रहे हो, आप समझते हो कि जिंदगी आराम का सफर है तो बड़ी गलती कर रहे हो। जिंदगी नाम है मशक्कत भरे सफर का, जिंदगी नाम है दुख भरे सफर का, जिंदगी नाम है रंज भरे सफर का। अल्लाह ने कुरान में जिंदगी के उसूल की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, लकद खलकनल इंसान फी कबद, हमने इंसान को तकलीफों में पैदा किया है, हमने इंसान को मशक्कतों में पैदा किया है। यानी ये जो जिंदगी हमने तुम्हें दी है, जिंदगी के इस सफर में दुश्वार मरहले आएंगे, मुश्किल इम्तिहानात आएंगे, कड़ी आजमाइशें आएंगी, बड़े दुख मिलेंगे तुम्हें इस सफर में, बड़े रंज मिलेंगे तुम्हें इस सफर में। मुकाबला करना है तुम्हें, हौसले से मुकाबला करना है, हिम्मत से मुकाबला करना है। और मुकाबला करने वाले बंदों से अल्लाह का वादा है कि हर मुश्किल तुम्हारी आसान करके रहूंगा मैं। इन्नमा अल-उस्र युस्रा, इन्नमा अल-उस्र युस्रा। अल्लाह ने कहा हर मुश्किल के बाद आसानी है, हर मुश्किल के बाद आसानी है। अल्लाह का वादा है कि जो बंदे हिम्मत से जिंदगी के चैलेंजेस को फेस करते हैं, जिंदगी के चैलेंजेस का मुकाबला करते हैं, रब्बुल आलमीन उनकी जिंदगी की हर दुश्वारी और मुश्किल को आसान बनाता है। लिहाजा यह तसव्वुर जिंदगी के सिलसिले में गलत है कि वो ऐश का सफर है, आराम का सफर है, राहत का सफर है। नहीं, खुसूसन मोमिन के लिए, मोमिन के हक में तो जिंदगी ये बड़ा कठिन सफर है। इसीलिए दुनिया को क्या कहा गया, दुनिया सिजनुल मोमिन, दुनिया मोमिन के लिए ये कैद खाना है, दुनिया मोमिन के लिए जेल की मानिंद है। इसलिए मेरे वो भाई बहनों जो खुदकुशी करते हैं, खुदकुशी करने का इरादा रखते हैं, सुन लो, मौत ये जिंदगी के खातिमे का नाम नहीं, मौत ये जिंदगी के खातिमे का नाम नहीं, मौत एक नई जिंदगी के आगाज का नाम है, मौत एक नई जिंदगी के आगाज का नाम है। और याद रखो, खुदकुशी ये बुजदिली है, खुदकुशी ये मायूसी है, खुदकुशी ये शिकस्त है, खुदकुशी ये हार है। दुनिया की अजियतें तुम्हारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गईं, दुनिया के दर्द तुम्हारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गए, दुनिया का जख्म तुम्हारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गया, दुनिया की सजा तुम्हारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गई, दुनिया की आफतें तुम्हारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गई। बताओ कैसे सब्र करोगे जब खुदकुशी करने के बाद बरज़खी जिंदगी में वो मराहिल आएंगे, वो सजाएं आएंगी, वो दुख आएंगे, वो रंज आएंगे, वो मुसीबतें आएंगी, वो अजाब आएगा जो बड़ा अलमनाक होगा, जो बड़ा इबरतनाक होगा, जो बड़ा भयानक होगा। अब तो घबरा के ये कहते हैं कि मर जाएंगे, अब तो घबरा के ये कहते हैं कि मर जाएंगे, मर के भी चैन न पाया तो किधर जाएंगे। हजरात, अपने अपने ईमान की तजदीद करो, अल्लाह से करीब हो जाओ, अल्लाह से अपने ताल्लुक को मुस्तहकम करो। दिलों का इत्मीनान, जिंदगी का सुकून अल्लाह से जुड़ने में है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। और ऐसे वसवसे शैतान जब डालता है जिंदगी की कठिनाइयों में, जिंदगी की दुश्वारियों में, शैतान जब खुदकुशी जैसे ख्यालात, खुदकुशी के वसवसे डालता है, इन वसवसों का मुकाबला करो और पढ़ लिया करो, रब्बी आऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन, रब्बी आऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व आऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून, के परवरदिगारा शैतानों के वसवसों से तेरी पनाह चाहता हूं, और परवरदिगार इस बात से भी मैं तेरी पनाह चाहता हूं कि वो मेरे पास हाजिरी दें। खुदकुशी जब इंसान करता है उसके साथ शैतान होता है, शैतान की हाजिरी होती है, शैतान के नक्शे कदम पे चल रहा होता है, शैतान की ईमा और शैतान के इशारे पे वो कर रहा होता है। इसीलिए ऐसे वसवसे जब भी आते हैं, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ लो, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास पढ़ लो, रब्बी आऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व आऊज़ु बिका रब्बी यहज़ुरून पढ़ लो। वरना याद रखो, जिंदगी की नेमत का हिसाब हश्र की अदालत में चुकाना पड़ेगा, और यह हिसाब चुकाना बहुत कुछ आसान बात नहीं।
نہیں ہے. حضرات آخری بات جسے کہہ کر میں اپنے گفتگو ختم کرتا ہوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خودکشی کرنے والے کی نماز جنازہ نہیں پڑھائی. اس سے اہل علم نے یہ دلیل لی ہے جو بھی معاشرے میں خودکشی کرتا ہے اس کی نماز جنازہ اہل علم کو نہیں پڑھانا چاہیے, اہل فضل کو نہیں پڑھانا چاہیے. معاشرے کے جو بڑے اللہ والے ہوتے ہیں انہیں ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھانا چاہیے, عامۃ المسلمین کو پڑھنے کی اجازت ہے. اس کا مطلب یہ ہوا اس نے غلطی بہت بڑی کی ہے, اس نے جرم بہت بڑا کیا ہے, اس نے گناہ بہت بڑا کیا ہے, لیکن اگر توحید پہ مرا ہے بخشش کی امید ہے, توحید پہ مرا ہے مغفرت کی امید ہے. اسی لیے پیارے نبی نے تو نہیں پڑھائی نماز جنازہ مگر صحابہ سے کہا کہ تم نماز جنازہ پڑھ لو. صحیح مسلم کی حدیث بھی ہے, طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ عنہ کے ساتھی جنہوں نے مدینہ آنے کے بعد مدینے کی آبا ہوا راس آئی خودکشی کر لی انہوں نے. حضرت طفیل بہت دکھی ہوئے کہ میرا ساتھی خودکشی کر لیا, اللہ کے راستے میں اتنی بڑی قربانی دینے کے بعد ہجرت کے بعد. اللہ نے حضرت طفیل کو خواب دکھایا, خواب میں حضرت طفیل نے اپنے اس ساتھی کو دیکھا بہت اچھی حالت میں کھڑے ہیں. حضرت طفیل نے پوچھا کہ میرے بھائی خودکشی کر کے دنیا سے گئے تھے, اللہ نے تمہارے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ انہوں نے کہا غفر علی بہجرتی, گناہ تو بہت بڑا کر کے آیا تھا میں, خودکشی کر کے آیا تھا, لیکن میرے نامہ اعمال میں ہجرت جیسی نیکی بھی تھی, ہجرت کی نیکی کے بدلے اللہ نے میرا یہ گناہ معاف کر دیا ہے. غفر علی بہجرتی. صبح حضرت طفیل بیدار ہوئے, پیارے نبی کی خدمت میں حاضری دی, خواب سنایا. پیارے نبی نے خواب اچھا حضرت طفیل نے یہ بھی دیکھا کہ وہ جس ہاتھ کی انگلیاں انہوں نے کاٹ لی تھیں اس ہاتھ کو ڈھکے ہوئے ہیں, ڈھکے ہوئے ہیں. حضرت طفیل نے کہا یہ ہاتھ کیوں ڈھکے ہوئے ہو؟ تو انہوں نے کہا مجھے معاف تو کر دیا گیا لیکن مجھے یہ بھی کہا گیا لن نصلح منک ما افسدت, تم نے اپنے جسم کے جس حصے کو اپنے طور پہ بگاڑ لیا ہے ہم دوبارہ اسے پھر نہیں بنائیں گے. حضرت طفیل نماز فجر میں پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے, سارا خواب سنایا. پیارے نبی نے ان کے خواب کی تصدیق کی کہ وہ سچا خواب ہے اور دعا کر دیا آپ نے, کہا اللہم ولی یدیہ فاغفر, پروردگارا اپنے اس بندے کے ہاتھوں کو بھی معاف کر دے. اللہ اکبر. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ مخلط فی النار تو نہیں ہوگا وہ, لیکن دوسری حدیثوں سے پتا چلتا ہے کہ ڈر ہے کہ وہ ایک لمبی مدت تک اسے عذاب جہنم میں جلنا پڑے گا. الا ہے کہ اگر ایسی بڑی نیکیاں اور ایسے اسباب مغفرت اس کے پاس ہوں تو پھر یہ گناہ معاف بھی ہو سکتا ہے. بہرحال معاشرے کا ایک ناسور ہے خودکشی, معاشرے میں ہونے والا بہت بڑا جرم ہے خودکشی, معاشرے میں ہونے والا بہت بڑا گناہ ہے خودکشی, جس کی زد پہ ہماری نوجوان نسلیں ہیں, ہماری نئی نسلیں ہیں, توجہ دینے کی ضرورت ہے. ماں باپ کی اولین ذمہ داری بنتی ہے, اساتذہ اور معلمین کی ذمہ داری بنتی ہے, خاندان کی جو ذمہ دار شخصیتیں ہیں ان کی ذمہ داری بنتی ہے, اور پھر محلوں کے مسجدوں کے آئمہ خطبہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس جرم کو ختم کرنے کے لیے جد و جہد کرنی چاہیے. جان کی بات کوئی معمولی بات نہیں, جان کا خطرہ اور جان کا خسارہ کوئی معمولی خسارہ نہیں. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم ہماری نئی نسلوں کو سمجھ نصیب فرمائے, دینداری نصیب فرمائے. رب العالمین ایمان بالآخرہ کی تجدید ہمارے دلوں میں فرما دے, قبر پر, حشر پر, حساب و کتاب پر یقین کامل اللہ ہمیں ہماری نسلوں کو نصیب فرمائے. شیطان کی جال سے, شیطان کے ہتھ کنڈوں سے اللہ ہم سب کی, ہماری نئی نسلوں کی حفاظت فرمائے. آمین. بارک اللہ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم.